राधे राधे दोस्तों। बारिश के मौसम में शरीर को स्वच्छ रखने वाली 12 सबसे ताकतवर चीज़ें। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे बारिश के मौसम में शरीर को फौलाद बनाने वाली 12 सबसे ताकतवर चीज़ों की। आपकी किचन और रसोई में ही मौजूद है। पहला, काढ़ा। बारिश में रोज सुबह या शाम 1 कप देसी काढ़ा एंटीवायरल शील्ड की तरह काम करता है। यह गले के इन्फेक्शन और सर्दी जुकाम को पास भटकने भी नहीं देता। दूसरा, हल्दी वाला दूध। हल्दी में मौजूद क्यूमिन एक पावरफुल एंटीऑक्सीडेंट और एंटीबैक्टीरियल एजेंट है। रात को सोने से पहले गुनगुना हल्दी दूध पीने से शरीर का दर्द दूर होता है और इम्यूनिटी मजबूत होती है। तीसरा, अदरक और शहद की चाय। मानसून में पाचन अग्नि थोड़ी धीमी हो जाती है। अदरक पेट के पाचन एंजाइम्स को एक्टिव करता है और शहद गले की खराश से राहत देता है। चौथा, जामुन। यह बारिश का सबसे ताकतवर फल है। जामुन विटामिन सी, आयरन और एंटीऑक्सीडेंट्स से भरपूर होता है। यह ब्लड शुगर कंट्रोल करने और पाचन सुधारने में नंबर 1 है। पांचवा, अनार। मानसून में डेंगू और मलेरिया जैसी बीमारियों का खतरा बढ़ जाता है, जिससे प्लेट्स गिर जा सकती है। अनार शरीर में खून की कमी पूरी करता है और इम्यूनिटी को बूस्ट करता है। 6, नाशपाती। नाशपाती में प्रचुर मात्रा में फाइबर और तांबा होता है, जो मौसमी इन्फेक्शन से लड़ने में मदद करता है। 7, सेका हुआ भुट्टा। सड़क किनारे मिलने वाला भुट्टा सिर्फ स्वाद ही नहीं बल्कि सेहत का खजाना है। यह फाइबर और कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट से भरपूर होता है, जो पेट को दुरुस्त रखता है। 8, कच्चा लहसुन। लहसुन में एलिसिन नाम का कंपाउंड होता है, जो एंटीफंगल और एंटीबैक्टीरियल गुणों से भरपूर है। सुबह खाली पेट 1 कली लहसुन खाना आपको कई बीमारियों से बचा सकता है। 9, मेथी दाना। मेथी दाने का पानी या इसे भोजन में शामिल करने से पाचन तंत्र मजबूत रहता है और बारिश में होने वाले पेट के इन्फेक्शन का खतरा कम हो जाता है। 10, कद्दू और सूरजमुखी के बीज। इनमें जिंक की भरपूर मात्रा होती है। जिंक हमारी सफ़ेद रक्त कोशिकाओं को मजबूत बनाता है, जो बीमारियों से लड़ती है। 11, हींग और भुना हुआ जीरा। बारिश में सबसे ज़्यादा शिकायत पेट खराब होने की होती है। खाने में हींग का छौंका और मठे या पानी के साथ भुना जीरा लेने से गैस, ब्लोटिंग और अपच की समस्या जड़ से खत्म हो जाती है। 12, नीम या तुलसी की पत्तियाँ। हफ्ते में 2 से 3 बार सुबह सुबह 2-3 नीम या तुलसी की ताज़ी पत्तियाँ चबाने से खून साफ होता है और बारिश में होने वाले स्किन इन्फेक्शन कील मुहासे नहीं होते। धन्यवाद दोस्तों। अगर हमारा वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब कीजिए, ताकि हम आपको नेक्स्ट वीडियो इसी तरह दिखा पाए।